अस्सलाम वालेकुम, मुझे फसी खान कहते हैं। मैं यूट्यूब के चैनल फसी दुबई दुबई के लिए वीडियोस बनाते रहता हूँ। कल का जो व्लॉग था उसके बारे में काफ़ी सारे लोगों ने क्वेश्चंस किए हैं, काफ़ी सारा कुछ हुआ, डिस्कस हुआ, और एज़ यूजुअल बात कुछ होती है और डिस्कशन कुछ होती है, बट स्टिल एट द एंड इट वॉज़ अ गुड ब्लॉग एंड आई एंजॉयड शूटिंग दैट ब्लॉग। एंड टूडेज My studio is not, I mean the back side curtains, I mean have been removed for washing. इस रूम का जो curtains थे वो काफ़ी दिनों से plan हो रहा था कि वो wash होने हैं, but मैंने उनको रोका हुआ था घर वालों के wash नहीं होने, because this is my studio. I mean from this side even it's very brighter. I can judge my face, it's very brighter. And the back side is also, I mean much visible and सब कुछ हट चुका है। आप ऊपर देख सकते हैं ये चीज़, ये कर्टन्स वगैरह हट चुके हैं। सो बाय द वे, कमिंग बैक टू द पॉइंट अबाउट टुडेज़ व्लॉग, आई गॉट अ कॉल फ्रॉम समवन एंड आई डिस्कस्ड सम थिंग्स अबाउट लाइक जॉब्स इन टीचिंग जॉब्स, स्पेसिफिकली टीचिंग जॉब्स इन यूएई एंड इन दुबई। आई फेल्ट सो ऑनर्ड, thank you so very much sir for showing me that much honor and that much respect. He is on place of my father, like wo apni actually beti ke liye kuch mere se information pooch raha tha. We talked around like 10 to 15 minutes. I gave him what I could and next unhone invite kiya, I would definitely visit them to talk more about them and just to feel him relax. I told him that my wife will also guide your daughter, because your daughter is not my sister and my wife's sister, so my wife will also guide, so that, because ladies from our culture, from our country, they feel hesitant and they feel like blocked when they are talking to men. It doesn't consider a good sign of gesture or posture in our society anyway, because my wife has got an experience in Saudi and in UAE. She has educational background from Saudi Arab. उनकी throughout studies जो हैं वो सऊदी अरब से हुई हैं, मास्टर उन्होंने यहाँ से किया है, और देन उनको UAE का भी एक्सपीरियंस है। तो टुडेज ब्लॉग इज़ फॉर मैक्सिमम फॉर ऑल दोज लेडीज़, बिकॉज मेरी जो फॉलोइंग है मैं शेयर इसलिए करता हूँ सो दैट यू पीपल आल्सो कुड नो दैट व्हाट आई एम गोइंग थ्रू। दैट इज़ 94% बॉयज एंड 6% इज़ ओनली गर्ल्स। So for all those girls, for all those ladies from Pakistan or from other countries who are like hesitant talking to me or to other or to some like men or to boys, so for those all ladies and girls, my wife is there. She could not be part of the videos, but she could help you if you need some kind of help. So today, in today's vlog, we'll discuss jobs for ladies and for girls in UAE, how they could approach to an agent, or how to, could they apply for visit visa and for ticket and for all those things. So basically, and we'll discuss those things, but the steps and the things, those are also applied for boys as well. So two type ki aapko hunting hote one is द फर्स्ट थिंग इज़ आपका कोई रिलेटिव, कोई फ्रेंड, कोई भी ऐसा क्लोज रिलेशनशिप जो आपके लिए जॉब सर्च करे और आपको बताए जिस कंट्री में आप जाना चाह रहे हो, या आप वहाँ जाओ विजिट पे और वहाँ पे जाके सर्च करो। दिस इज़ द फर्स्ट केस। द सेकेंड केस इज़ कि आप यहाँ पे जो ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के जो प्रोमोटर्स होते हैं जो और एंड की इज, जब आप ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट के प्रोमोटर के पास जाओ तो आप उनका लाइसेंस चेक करो। लाइसेंस नंबर उनका गिवन होता है, ठीक है, एक नंबर और दो नंबर प्रोमोटर में डिफरेंस मैं आपको बता रहा हूँ। तो आप लाइसेंस चेक करो, दिस इज़ योर राइट बिफोर इन्वेस्टिंग योर मनी, बिफोर ट्रस्टिंग दैट पर्सन वुड से नो हमें ज़रूरत नहीं है। इफ़ दैट पर्सन इज़ फेक, इफ़ दैट पर्सन इज़ नॉट रियल, सो ही वुड show you or he would give you a gesture that no, I'm real, if you don't need my help, okay, just go away to other agent and blah blah blah, something like that. But this is your right to check the license. जब license number लो जो उनको provide होता है, उसको जो
ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट का जो वेबसाइट है और जो फेसबुक पे पेज है वहाँ पे चेक करो। वहाँ पे अगर चेक नहीं कर सकते खुद, वहाँ पे नंबर्स गिवन होते हैं, उस नंबर पे कॉल करो और बोलो कि मैंने यहाँ यहाँ अपना अपना ऐसा कुछ करना है, तो मुझे इसकी कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, कुछ मुझे इसके बारे में कुछ जानना है, तो वो आपको इस चीज़ के बारे में गाइड कर सकते हैं। वहाँ पे अपना वो वेरिफिकेशन करा सकते हो, चेक कर सकते हो अपनी इन्फॉर्मेशन, जो आपकी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है, जो आपको रिक्वायर्ड है। जब वो चेक हो जाए लाइसेंस दैट दिस गाय इज एक नंबर नॉट टू नंबर, तो देन उसके पास आप डॉक्यूमेंट्स दें। उनके कुछ स्पेसिफिक एक फीस होती है, बट इतनी नहीं होती जितने वो लाखों में चार्ज कर रहे होते हैं, और अगर वो करें भी तो उनके पास एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होता है और एक टाइम एक स्केड्यूल होता है और एक आई मीन स्टेप वाइज एक कुछ काम होते हैं जो उन्होंने करने होते हैं। सो अगर उसको पैसे दें या पैसे ट्रांसफ़र करें, सो हमेशा बैंक के थ्रू करें, सो दैट आपके पास बैंक की रिसीट हो कि आपने इस अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए हैं। सेकंड थिंग, अगर कोई आपको जॉब प्रोवाइड नहीं करता तो उसके अगेंस्ट मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में आप केस कर सकते हैं, उसकी कंप्लेंट कर सकते हैं। उसकी कंप्लेंट से क्या होगा, उसको नुकसान होता है कि उसको फाइन देना पड़ता है। ये हो सकता है, सब कुछ हो सकता है, ऑल्दो वी ऑल नो दैट ये सब जितने रूल्स रेगुलेशंस हैं ये इतने एप्लीकेबल नहीं, बट स्टिल देर इज वे, आई मीन यू नीड टू रिस्क समथिंग, यू नीड टू टेक रिस्क, यू नीड टू टेक सम इनिशिएटिव्स, सम स्टेप्स टू बी अहेड इन लाइफ। तो अगर आप विजिट नहीं कर सकते, अगर आप वहाँ नहीं आ सकते, तो आपके पास यहाँ का ऑप्शन है ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स जो होते हैं, जो एक नंबर होते हैं, दो नंबर भी बैठे होते हैं लोग, ठीक है, एक लाइसेंस पे दो दो तीन तीन चार चार लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, ठीक है। आप लें उनका लाइसेंस, ठीक है, उनकी क्रेडिबिलिटी चेक करें, उनके थ्रू कौन कौन गया हुआ है, कौन कौन नहीं गया हुआ है। डिफरेंट ऑफिसेज होते हैं लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में और पिंडी में, इनके मेन ऑफिसेज होते हैं, जो इनके आई गेस ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर के थ्रू जितने रजिस्टर्ड वो हैं इनके एजेंट्स हैं, आई गेस वो 3000 है, मोर और लेस इट्स 3000। सो आप उसके थ्रू करें। अगर आप वो नहीं कर सकते और अगर आप वो ट्रस्ट नहीं करते हैं या आपको बिट्रेड हो चुके हो, तो सेकेंड थिंग इज दैट आप वहाँ पे विजिट करो यूई या जिस भी कंट्री में आप जॉब ढूंढना चाह रहे हो, बट आई विल स्पेसिफिकली टॉक अबाउट यूई। तो जब आप यूई के लिए आते हो और स्पेसिफिकली फॉर गर्ल्स, तो आप उसके लिए अप्लाई करते हो, विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई करते हो, विजिट वीज़ा आता है, आप बेड स्पेस मिल जाते हैं। काफ़ी सारी गर्ल्स का ये कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि वहाँ पे ब्लैकमेलिंग होती है और ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है और गर्ल्स को मिसयूज़ करते हैं। भाई मैं ये कहूँगा, आई एम प्राउड पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह, बट मैं ये कहूँगा इतनी प्रोटेक्शन हमारे इंडिया या पाकिस्तान में भी गर्ल्स को नहीं मिलती जितनी वहाँ पे मिलती है। अगर आपको किसी लड़के ने छेड़ा या नहीं छेड़ा, दैट इज़ समथिंग एल्स, बट आपने किसी लड़के के अगेंस्ट कंप्लेंट करा दी पुलिस में, तो उसका जीना महाल, ही इज़ इन अ बिग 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 ट्रबल, रियली बिलीव मी इट्स अ बिग थिंग। तो लड़कियाँ रह रही होती हैं, उनको बेड स्पेसेस में मिल जाते हैं। अगर आई एम अगेन सेइंग, अगर किसी को प्रॉब्लम है, किसी को जो गर्ल हमें फॉलो करती है अगर उसको प्रॉब्लम है, तो आई कैन बिकॉज माई वाइफ इज़ नॉट दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज, आई जस्ट आस्क हर बिफोर शूटिंग दिस व्लॉग, तो शी सेड यस आई कैन हेल्प, बट नॉट एवरी टाइम बिकॉज शी इज़ डूइंग हर रिसर्च इन हर स्टडीज़ एज वेल, तो शी वॉन्ट्स टू इम्प्रूव हर स्टडीज़, तो वो अपने काम में भी बिजी होती है, हमारा एक छोटा सा बच्चा भी है, सो एंड उसको घर को भी देखना पड़ता है, तो बट स्टिल इफ़ समवन इज़ रियली नीडी, एज आई एम सेइंग एंड आई मेंशन इन टुडेज व्लॉग अर्लियर, कि जैसे एक फैमिली से आज बात हुई एंड आई फील सो ऑनर्ड सो ब्लेस्ड दैट आई हैव फॉलोइंग ऑफ लाइक पीपल हु आर लाइक वॉचिंग मी इन फैमिली। लेट सपोज दिस इज़ अ लैपटॉप and you people on it, and then you people are watching me in groups or in like in front of your family, that's a big big blessings alhamdulillah for me. The purpose of all these things are to shoot a video for these kind of people who are literally looking for those information and those things. Anyway, agar aapko kuch bhi end pe koi baat samajh na hi ho, specifically for girls, they can contact and they can contact through me with my wife. My wife will guide them and will provide them with the required information what they are actually looking for. So and then they can find and the jobs what they are looking for over there in UAE. So don't feel any fear in your mind. They can find, girls can also find
their jobs as boys can. So hi Boldo. So she loves me too much and I love her. Anyway, I'll just close the vlog because now I have one visitor with me. So don't hesitate to subscribe. Yes, the big and the best thing is to the subscription. Keep supporting, keep subscribing and keep sharing. At least on Facebook you can share the videos so other people can also watch. Don't forget to subscribe. Allah Hafiz, take care.